फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं बना रही हूँ सर्दी जुकाम के लिए एक काढ़ा जो आपके बहुत काम आएगा। आज आपसे शेयर कर रही हूँ काढ़ा मैं कैसे बनाती हूँ। तो देखिए वो काढ़ा आपके भी अगर काम आ जाए इन सर्दियों में तो ज़रूर बनाइएगा वो काढ़ा। दो चार चीज़ें जो हमारे घर में ही हुआ करती हैं उन्हीं से हम काढ़ा बना लेते हैं। तो पहले तो मैं तुलसी के पत्ते लेकर आती हूँ बाहर से, और फिर जो और चीज़ें उसमें मिलाई जाती हैं काढ़े में, जिन चीज़ों से काढ़ा बनता है वो आपको दिखाऊंगी और काढ़ा बना के बताऊंगी। क्या जो भी चीज़ें आपको घर में अवेलेबल हैं उन चीज़ों से आप बना सकते हैं इस काढ़े को। ये है 4-5 लौंग है, ये काला नमक है, ये अजवाइन है, ये ग्रेट किया हुआ अदरक है, और ये हल्दी है, 5 पत्ते तुलसी के हैं, और गुड़ है। गुड़ से थोड़ा सा मीठा स्वाद आ जाएगा और नमक से भी बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो क्या है कि ये जो काढ़ा बनकर तैयार होगा तो इसका स्वाद बहुत अच्छा लगेगा। इसे बच्चे भी ले सकते हैं, वैसे तो तेज पड़ता है बच्चों के लिए, लेकिन बड़े लोग तो जरूर ले सकते हैं। कफ अगर जिनके हो जाए और खांसी जुकाम ज़्यादा लग रहा हो आपको, तो आप ये काढ़ा बनाकर घर में ले सकते हैं। इसको हम 2 गिलास पानी डालेंगे और उसमें उबाल कर इतना कर लेंगे कि पानी 1 गिलास रह जाएगा। और फिर इस काढ़े को हम दिन में 3 बार ले सकते हैं। इसको सुबह ले लें, दोपहर में ले लें और रात को ले लें। तो मैं बना रही हूँ अब काढ़ा, और मैं इसमें डालूंगी 2 गिलास पानी। तो ये 1 गिलास पानी डाल दिया हमने, और 1 गिलास और डालेंगे। ये 2 गिलास पानी हो गया। अब हम इसमें मतलब पहले गैस में गरम कर लेंगे इसको, और फिर इसमें ये सारी चीज़ें डाल देंगे, और इसको इस पानी को 1 गिलास पानी कर लेंगे उबाल कर। तो मैं जला रही हूँ गैस। पानी को मैंने गैस में चढ़ा दिया है, और थोड़ा सा उबल जाएगा तो मैं इसमें ये सारी चीज़ें डाल दूंगी। और ये सारी ही चीज़ें मतलब कफ निकालने में आपके बहुत इससे ये मतलब गुण करेंगी। आपकी जो छाती में कफ जमा हुआ है उसको ये बिल्कुल निकाल देंगी, और जो खांसी आती है वो बिल्कुल सही हो जाएगी। जुकाम भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जब कफ नहीं रहेगा तो फिर आपका खांसी और जुकाम दोनों ही सही हो जाएंगे। सारी चीजें एक एक करके हम डाल देंगे इस पानी में। पानी गर्म हो चुका है। ये अदरक है 1 इंच है लगभग, लौंग है, तुलसी के पत्ते हैं, और ये अरे हूँ मैं इसमें अजवाइन डाल देती हूँ। काली मिर्च क्रश करके डाल दिए थोड़ी। नमक भी डाल दूंगी, ये गुड़ भी डाल दूंगी, और हल्दी भी डाल देंगे। तो ये सारी चीज़ें इसमें उबल जाएंगी। पानी जब ये आधा हो जाएगा तब मैं इसको छान कर रख लूँगी। अभी जब तक आधा नहीं होगा ना तब तक मैं इसको छानूंगी नहीं। बिल्कुल आधी मतलब 2 गिलास पानी डाला है तो 1 गिलास हो जाएगा ना ये, तब मैं इसको छान के रख दूंगी। ये देखिए 2 गिलास का 1 गिलास पानी हो गया है। सारी जो ये चीजें उनका रस इसमें आ गया है, और अब ये बहुत गुण करेगा आपकी खांसी जुकाम में। तो जरूर बनाइए ये काढ़ा। तो इस काढ़े को दिन में 3 बार लें। 1 बार सुबह ले लें, 1 बार दोपहर में ले लें, और 1 बार रात को सोते टाइम ले लें। तो बिल्कुल अच्छी नींद आएगी आपको, खांसी नहीं आएगी, और सुबह उठ के भी नहीं आएगी। और उठ के भी अगर खांसी आती है तो एकदम ले लें गर्म करके, थोड़ा कुनकुना करके। तो आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं फिर कल एक नई वीडियो के साथ।